अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आए हैं पेशावर के चरगानो चौक की मंडी में। यहाँ पर कबूतरों की मंडी लगती है और यहाँ पर सेल परचेज़ होती है कबूतरों की। उसके अलावा यहाँ पर मुर्गों की, तोतों की और तकरीबन सारे बर्ड्स की सेल परचेज़ पेशावर चरगानो चौक मंडी में होती है। हम आए जी मार्केट के अंदर, दुकान में एक जाली है, यहाँ पर हम आपको कबूतर दिखाते हैं कि कैसे कबूतर। दोस्तों आप इनके कबूतर देख सकते हैं। इसमें ये वाइट कबूतर है पटेंस का, दो बार। इसका रेट हम मालूम करते हैं, पहले आपको कबूतर दिखा रहे। इसमें क्या शिराजी कबूतर बैठा हुआ है, लाल मला है, मैंने शब जरद मला, शायद मुझे तो ये 100 रुपये जोड़ा ना काका। रोशनी कबूतर है। सुरमला जोड़ा दे कसम, सुरमला और जड़मला दा पसो 3000 रुपये। ये जी जोड़े के 3000 रुपये बता रहे हैं। और दा फाइट वन से कौन थे पटेंस दो बास के 1200 रुपये बता रहे जनाब। और ज़रा बन से दे पगे जरदबंद 2500 रुपये। इस जरदबंद के 2500 रुपये बता रहे हैं। और भी इनके पास बहुत अच्छे कबूतर है, इसी तरह इनके रेट है, ये आप देख सकते हैं। दोस्तों हम एक और दुकान पर आए हैं, यहाँ पर हमें फिजेंट नज़र आ रहे हैं। द फिजेंट जोड़ा पसो देगी 6000। ये इसकी कीमत हमें 6000 रुपये बता रहे हैं फिजेंट। ऊपर ये फाख्ता वगैरह हैं और साथ कुछ तोते हैं। यहाँ पर तोतों का जोड़ा आपको आसानी से 700-800 रुपये तक मिल जाता है जी। मुख्तलिफ़ किस्म के तोते हैं। दा जोड़ा सिंगल की 3000 रुपये का ये जोड़ा बता रहे जी। लव बर्ड ब्लू कलर के, ब्लैक हेड और दाला नीचे ओरिजिनल लव बर्ड ग्रीन कलर के, ये बता रहे हैं 1500 रुपये तक जोड़ा मिल जाएगा। ये लाल जोगियों का एक जोड़ा नज़र आया जनाब। हम लाल जोगियों का पता करते हैं कि ये जोड़ा किस तरह है। सुर जोगी पसो जी जोड़ा, ये जी इसके 5000 रुपये बता रहे हैं जनाब। लाल जोगिया मैंने चप और वो ये उल्टे परों वाले कबूतर हमें नज़र आए हैं, इनसे पता करते हैं ये कितने के हैं। ये भी 5000 रुपये जोड़ा बता रहे हैं जनाब, उल्टे परों वाले लाल दोबाज। सबा शिराजियों का एक जोड़ा है जनाब, ये पता करते हैं। शिराजी थी दोस्तों, ये कीमत इसकी 6000 रुपये बता रहे हैं। अब इनके पास एक ग्रीन तोते हैं जी, रात होता इसको कहते हैं। इसकी मालूमात करते हैं कि ये रात होता कितने तक है। भाई ये हमें 25000 रुपये बता रहे हैं। मादी तोती है, रिंग नेक रात होता है जनाब। हाँ। कुछ कबूतर भी हैं इनके पास, दो बात तो मुझे पट्टे लग रहे हैं फाइट, और ये एक जोड़ा लग रहा है। ये जोड़े से कीमत है। हाँ अच्छा, ये जोड़ा जरबंदों का जोड़ा जो है, तो जरबंद और खड़ 2000 रुपये बता रहे हैं और दूसरा 1500 रुपये बता रहे हैं। इनके पास बिल्लियाँ वगैरह भी हैं यहाँ पर, क्योंकि हर चीज़ का कारोबार होता है। और दोस्त हमारे देख सकते हैं। एक और बिले के पास हम आए हैं, ये आप देख सकते हैं। वैसे सही कीमत है जी। अच्छा, ये इसकी 25000 कीमत बता रहे हैं। दा कम नस्ल है पर्शियन, ये पर्शियन कैट है जी, येलो कलर की। इसके 25000 रुपये कीमत बता रहे हैं। बेंटम मुर्गियाँ भी हैं जनाब यहाँ पर, हम आपको बता दें। बेंटम दा जोड़ी दी कना चरगान दी मादिया नहीं, तो पैसे दी जोड़े जोड़ा 3500 रुपये का बता रहे हैं। बेंटम मुर्गियाँ हैं। ऊपर येलो लव बर्ड भी हैं और ग्रीन कलर के लव बर्ड भी हैं। मुख्तलिफ किस्म के यहाँ पर ग्रीन
और येलो अलग अलग रंगों के तोते देख सकते हैं। ऑस्ट्रेलियन पैरट्स इनको कहते हैं। लव बर्ड्स भी हैं इनके पास। ऑस्ट्रेलियन तोते भी हैं जी। ये आपको यहाँ पर जोड़ा तकरीबन 800-900 रुपये तक मिल सकता है। दा चरक पसो दे जी। 1500। ये उल्टे परों वाला मुर्गा है जी, इसके 1500 रुपये बता रहे हैं। ये फैंसी बर्ड्स में आता है, लोग शौक से रखते हैं। दोस्तों अब हम यहाँ पर एक और लोकल पिंजरे के पास आए। इनके पास देखते हैं कि ये क्या है। काबरा है, काबरा कबूतर। ये एक सब्ज़ काबरा है, इसको यहाँ पर अपनी ज़बान में वास्कटे भी कहते हैं। बोदी वाला कबूतर है। 100 पैसे जी, 600 रुपये बता रहे जनाब। शिराजी हो खैलक 150 पैसे। लाल शिराजी बच्चा कबूतर है, पठा है जी। 500 रुपये इसका बता रहे हैं। दोस्तों आप देख रहे हैं कि यहाँ पर बहुत रश है इस वक्त। लोकल सेल परचेज़ में यहाँ पर बहुत लोग आते हैं। आप ये मंडी देख सकते हैं। हमने अपने दोस्तों के लिए ख़ास आज यहाँ कर चक्कर लगाया है। एक लोकल बंदे के पास आए हैं जनाब। इनसे पूछते हैं कि ये कहाँ से आए हैं और क्या हिसाब है। अस्सलाम वालेकुम। कम देना लाहौरे ना। अच्छा जी, ये यहाँ पर लाहौरी से आए हैं और अपने कबूतर बेचने के लिए लाए हैं। आप देख सकते हैं इनके पास पोटाबंद है, चित्रा है, खैरे कबूतर है। ये इसके 1500 रुपये बता रहे हैं। पोटाबंद कबूतर है। आखिरी जी ये 1000 रुपये का दे देंगे ये कबूतर। देसी पोटाबंद है, देख सकते हैं। शौकीन हजरात खैरो है। खैरे के 800 रुपये बता रहे हैं जनाब। यहाँ पर हम एक और भाई से आपको मिलवाएंगे। इनका नाम दिलावर है और ये भी इसी मंडी के पुराने सौदागर हैं। इनसे पूछते हैं ये कबूतर कहाँ से लाएं। सिंगल भाई कौन तरह कम देना रोड़ी सैफन से जी। ये सैफन की मंडी से कबूतर यहाँ पर ख़रीद कर और यहाँ पर बेचने आए हैं जनाब। इनसे हम कुछ कबूतरों के रेट पता करते हैं कि क्या हिसाब है। द स्पिन डाउन फेस ऑफ है। ये एक डाउन फेस कबूतर हमने इनसे निकलवाया है जी। यहाँ पर डाउन फेस की अब वो मार्केट नहीं रही। पहले तो 5000 और 8000 रुपये का होता था, अब वो मार्केट नहीं है। इनसे पता करते हैं ये कितने का है। दा पसो दे 1200। ये इसके 1200 रुपये बता रहे हैं जनाब। सफ़ेद डाउन फेस है, आप देख सकते हैं। दा जोगी हो खैर सुर जोगी में। ये एक रंगीन कबूतर हमने इनसे निकलवाया। लाल जोगिया मैं अच्छा पे जी डंडे मार। गदेश हो या ये 2500 रुपये बता रहे हैं जनाब इसके। हाँ बल से ला बसो पूरी होशी आखिरिया से तवाया नो। ये बता रहे हैं जी कि आखिरी 1500 रुपये में हो जाएगा। अच्छा जोड़ा हो खाया। अच्छा कम दे दो बाहर लाने। ये एक फाइट कबूतर हमने निकलवाया है जनाब। इसके साथ ये बता रहे कि ये जोड़ा है। इसके साथ सब्ज़ दो बाज और काले इसराइली दो बाज टाइप कबूतर है। ये मादी इसकी, ये इसके साथ जोड़ा है जनाब। दा जोड़ा बस हो दे यार। 1500 रुपये। अच्छा जनाब इसके 1500 रुपये इसको मिल रहे थे और इसने आखिर नहीं दिया।
100 बोरे व्यवहार के आखिर यहाँ से जरा बारी जी आखिर जनाब ये इसके बता रहे हैं कि ये 2000 रुपये पर हो जाएगा। आप देख लें, जोड़ा रखा तोड़ गंदा बात बल कम जोड़ा दे दा जोड़ा पसो दे। ट्रेनिंग जरा ये 3500 रुपये का जोड़ा बता रहे हैं जनाब। नर आप देख सकते हैं, बहुत अच्छी नस्ल का कबूतर है, सफ़ेद आंखें हैं, कासिद भी है और ये इसके साथ मादी इन्होंने लगाई हुई है। मादी भी बहुत अच्छी नस्ल की है, आंखों से पता चल जाता है जी। शौकीन हज़रात को इसका अंदाज़ा होगा कि ये जोड़ा किस तरह का है। अब जी हम एक और पिंजरे के पास आए हैं, ये भी यहाँ के पुराने सौदागर हैं और हम आपको इनसे मिलवाते हैं और कबूतरों की मालूमात आपको देते हैं। चाचा अस्सलाम वालेकुम, सिंह है चाचा खे दासुर कौन तरो खेल है? 1500 रुपये अच्छा जनाब, ये सुर्ख पटेंच कबूतर है, डंडे मार है, तीरा है। ये जी इसके 1500 रुपये बता रहे हैं। खड़ो खेलक मामा 10 हो दे। दाम 1500 ये खड़ कबूतर के भी 1500 बता रहे हैं। अंग्रेज़ों की नस्ल है ये। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है? कम दे दी था कौन तरह? सदर कौन तरी अच्छा ये जी सदर से ये कबूतर लाए तोड़ दो बाद निवाले दे का फल दे सुबह से 12 साढ़े 2 बास के ये 1200 रुपये बता रहे हैं जनाब। ओरिजिनल इनके पास एक इसराइली कबूतर है, एक काला दोबाज है। अस्सलाम वालेकुम आरिफ भाई, क्या हाल है जी? ठीक ठाक। कितने टाइम से आप कबूतरबाजी का शौक कर रहे हैं? 20 साल हो गए भाई। 20 साल हो गए इनको, 20 साल हो गए यहाँ पर। हाँ जी। अच्छा क्या फाइट ऑफ है? ये कबूतर देखो भाई, ये देखो ये हमने इनसे एक खड़ फाइट कबूतर निकलवाया जी। देख सकते हैं देसी फाइट है जी, बहुत खूबसूरत कबूतर है। ये कह रहे हैं जी कि इसकी कीमत 1000 रुपये बता रहे हैं और आखिरी 800 रुपये तक होगा, इससे कम नहीं होगा जी। इस फाइट दोबास कबूतर के ये 1500 रुपये बता रहे जी। इस टाइम आप देख सकते हैं कबूतरों के रेट यहाँ पर भी बस ठीक ही हैं। बहुत प्यारा कबूतर है ये जनाब, दोबाज भी है, फाइट भी है, कह सकते हैं इसको। थोड़ा सा आगे चलें जी, हम 7 पिंजरे पड़े हुए हैं यहाँ पर और हम एक और पिंजरे के पास आए हैं। इनके पास एक डाउन फेस कबूतर है, वो हम देखते हैं जी कि वो उसका क्या रेट कहते हैं। स्पिन डाउन फेस हो खेलक बला मुख है, जोड़ा देगा सिंगा। ये सफ़ेद डाउन फेस का जोड़ा हमने निकलवाया जी, आप देख सकते हैं। ये मादी और ये नर है। दादे से कीमत दे 1500 जोड़े। ये जोड़े के हमें कह तो रहे हैं कि 2000 का है, वैसे हमारी खातिर ये 1500 पर देंगे। सफ़ेद डाउन फेस कबूतर हैं, देख सकते हैं। वाचो दोस्तों, हम एक और पिंजरे के पास आए, इन भाई से पूछते हैं कि ये कबूतर कहाँ से लाए हैं और क्या क्या रेट्स हैं। सिंगर और खैर ठीक ठाक। कम दे दी था कौन तरह जी? तीरा। ये हमें बता रहे हैं कि ये तीरा से लाए ये कबूतर। दा दो बाजो खेल है, नर दे दा दो बाज कबूतर हमने एक निकलवाया इनसे, कह रहे हैं नर है, सब्ज दो बाज कबूतर है। पसो दे दा
अच्छा, ये इसके 1500 रुपये बता रहे हैं जनाब। देखें दा काबरा खेला, ये एक जर्द काबरा कबूतर निकलवाया जी हमने। एक तरफ इसके डंडे हैं, ये इसके भी 1500 रुपये बता रहे हैं जी। फार्मोस कबूतर है। दोस्तों जैसा कि आपने देखा, आज हमने आपको पेशावर चरगानो चौक मंडी का चक्कर दिलवाया है। यहाँ पर हमने कबूतरों की सेल परचेज़ के बारे में और मज़ीद बर्ड्स के बारे में आपको बताया है। कबूतर तो यहाँ पर आज हमें कुछ ख़ास इतने नज़र नहीं आए और मंडियों की निस्बत, और बाकी आप वीडियो में देख सकते हैं कि कैसे यहाँ पर सेल परचेज़ होती है। दिस इज़ वकास अली शाह साइनिंग ऑफ, गुड लक।